किसी भी वीडियो में साउंड इफेक्ट का एक बहुत ही बड़ा रोल होता है, चाहे वो तुम्हारी यूट्यूब वीडियो हो या कोई मूवी का सीन। अगर साउंड इफेक्ट ना हो तो मज़ा ही नहीं आता है। नहीं विश्वास हो रहा है? चलो एग्जाम्पल देकर दिखाता हूँ। तो ये वीडियो तुम बिना साउंड इफेक्ट के देखो। और अब साउंड इफेक्ट के साथ। तो देख लिया ना कितना बड़ा रोल है साउंड इफेक्ट का। हम अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाकर अपनी वीडियो को ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, जिससे हमारे व्यूअर उस वीडियो को एक इमोशन के साथ देखते रहें और हमारे वीडियो का जो वॉच टाइम हो वो ज़्यादा ग्रो हो। लेकिन जब भी हम अपने वीडियो में कॉपीराइट साउंड इफेक्ट यूज करते हैं तो हमें कहीं ना कहीं टेंशन बना ही रहता है कि हमारे वीडियो में कॉपीराइट ना आ जाए, यूट्यूब हमारा वीडियो डिलीट ना कर दे, और भी बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन मन में आते रहते हैं। बट आज की इस वीडियो को देखने के बाद तुम्हारी सारी प्रॉब्लम खत्म होने वाली है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में प्रेस कर देना। सो शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहला सवाल, आखिर वो कौन सा जगह है या कहाँ से हम सारे साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, बताता हूँ। लेकिन उससे पहले आप ये सारे साउंड इफेक्ट सुन लो कि आपको कौन सा साउंड इफेक्ट वाकई में चाहिए, क्योंकि मैंने इस वीडियो में काफ़ी सारे साउंड इफेक्ट बताए हैं और आपको जो पसंद होगा आप उसी को डाउनलोड करना। इसलिए आपको वो सारे साउंड इफेक्ट तो ध्यान से सुनने ही पड़ेंगे। तो वीडियो को स्किप मत करना, सारा साउंड इफेक्ट सुन लेना। तो चलिए अपने साउंड इफेक्ट को शुरू करते हैं। अब आप मुझसे पूछोगे कि भाई सब तो मैंने सुन लिया, लेकिन अब इसे डाउनलोड कहाँ से करना है? तो अरे रुको मैं बताता हूँ। तो इन सारे साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए नीचे एक लिंक दिया गया होगा डिस्क्रिप्शन में, तुम वहाँ से ये सारे साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। और हाँ भाई, तुम्हारी जानकारी के लिए बता दूँ, ये सारे साउंड इफेक्ट बिल्कुल कॉपीराइट फ्री हैं। तुम इसे डाउनलोड करके जहाँ चाहो अपनी वीडियो में इसका यूज कर सकते हो, कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। सो गाइस, आशा करता हूँ आपको आज का ये सारा साउंड इफेक्ट पसंद आया होगा और साथ ही साथ मेरी वीडियो भी। और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन प्रेस कर देना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।